दोस्तों, मैं हूं दिनेश की ओर, आप सबका स्वागत है न्यूज़ टाइम में। गाम्बिया के अंदर 60 से ज़्यादा बच्चों की मौत हो गई कफ सिरप पी के, जो भारत में बना हुआ, और इसके लिए एक बदनाम कंपनी है मेडिन फार्मास्यूटिकल लिमिटेड। जांच तो शुरू हो गई है, लेकिन इस कंपनी के प्रोडक्ट से पहले भी कई बच्चों की मृत्यु हो चुकी है भारत के अंदर, और एक किस्म से ये ब्लैक लिस्टेड कंपनी थी, लेकिन उसके ऊपर प्रतिबंध नहीं लगाए गए थे। क्या मिली भगत थी भारत के ड्रग्स कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया के जो ऑफिस के द्वारा, कि अल्टीमेटली क्या हुआ है? WHO ने सीधा कह दिया है कि भारत से आए हुए इस सिरप को पी के उनकी मौत हुई है, और ये जो 60 से ज़्यादा बच्चों की मृत्यु गाम्बिया में, मुझे लगता है कि भारत के लिए इससे बड़ी बदनामी वाली बात नहीं हो सकती। और भारत की जो दवाइयां हैं, जिसके ऊपर भारत बहुत गर्व करता है कि हम जेनरिक मेडिसिन सस्ती दरों पर पूरी दुनिया को देते हैं, उसके लिए ये एक बहुत बड़ा धक्का है।